अस्सलामुअलैकुम पब्लिक। हाँ तो भाई क्या लगा सब तो आज मैं गवर्नमेंट लोगों के साथ यार अभी मैं आया स्कूल से तो साथ ही शुरू हो गई है बारिश। अभी खाना वगैरह खाया तो साथ ही फुल से बारिश शुरू हो गया। मैं आता हूँ बस कपड़े चेंज करता हूँ फिर देखता हूँ निकलता हूँ बाहर दोस्त के साथ। बारिश को एंजॉय करते हैं बस बारिश रुके ना बस। तो मैं जा रहा हूँ कपड़े चेंज करने। यार कपड़े वगैरह चेंज करके आ गया हूँ बाहर तो अब जा रहा हूँ दोस्त के घर। सामने इधर है दोस्त का तो अब जाता हूँ। जा रहा हूँ बारिश होगी तेज उसके साथ निकलते हैं बाइक पे। कौन है ये क्या है? खच्चर निकाल रहे हो अपना? चिकन लेके जा रहे हो? चिकन चाहिए? चिकन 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 कबाब चिकन कबाब धूप निकल आई है। नहीं बारिश तो बिजी हो रही है बहुत बहुत बारिश। Yeah.
यार दे दे ना। इधर देख। दे दे। ये ले। ये क्या है? जाओ जाओ जाओ। नहीं जाना, शिकायत है, इधर ही रहो फिर। तुम जाओ। हाँ तुम मैंने ऐसे मतलब मस्जिद तक लेके जाना, भूख हो रही है तुम्हारी। निकल रही है, इधर से कुछ नहीं होगा ना कर यार। बाइक लगी भी नहीं तो गिर गया। जा रही हो? चलो यार, दोस्तों का चला गया, बारिश भी रुक गई है, तो अब देखते हैं कुछ और करते हैं कि नहीं। अभी तो मैं जा रहा हूँ घर, तो बाद में मिलता हूँ। तो यार सुबह फिर हम लोगों ने बड़ा एंजॉय किया था बारिश में। उसके बाद मैं सो गया था तकरीबन 3:30 बजे तक। तो उसके बाद 5 बजे ट्यूशन, तो उससे 8 साढ़े 8 बजे आया था, तो खाना वगैरह खाया, तो तकरीबन 9:30 हो चुके हैं। तो यार मैं इस ब्लॉग को यहाँ बैंड करता हूँ। तो यार ब्लॉग पसंद आया तो यार ब्लॉग को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को ऑन करना। तो यार मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। चलो अल्लाह हाफिज़।